ये है जंगल का साना हनी बेजर। इसे जंगल का विलन भी कहते हैं। यह सुबह नाश्ते में बिच्छू खाता है। ये किंग कोबरा के जहर से नशा करता है। सेम में 2-3 घंटे धुत रहता है। नशा उतरने के बाद फिर से उठ के नशा करता है। और ऊपर वाले ने इसे डर नाम की चीज ही नहीं दी, इसीलिए अपने से बड़े जानवरों से अकेला पंगा ले लेता है और ये दुनिया का सबसे निडर जानवर होने का खिताब लेके बैठा है। और ये इतना शाना है कि पार्ट टाइम में चीते के बच्चों की किडनैपिंग करता है। और ये दिमाग तो ऐसे चलाता है जैसे प्रोफेसर चलाता है। इसे किसी भी पिंजड़े में बंद कर दो, ये बाहर निकल के ही रहेगा। यहाँ तक कि शेर इसे 4 कदम दूर ही रहता है, क्योंकि ये लड़ाई में भले इसे जीत जाए, इसी जगह हमला करता है जिससे शेर भी अपना कीमती पार्ट खो देता है, क्योंकि ये हमेशा मेन पार्ट पे अटैक करता है। वीडियो अच्छी लगी तो